अब 24 घंटे पहले मिलेगा टिकट कंफर्मेशन। रेलवे की नई पहल। अब ट्रेन चार्ट 4 घंटे नहीं 24 घंटे पहले बनेगा। रेलवे ने किया है एक नया बड़ा बदलाव। क्या आपको मिलेगा फायदा या नुकसान? पहले चार्ट प्रिपरेशन होती थी सिर्फ 4 घंटे पहले, अब 24 घंटे पहले होगी। क्या इसका मतलब है कि वेटिंग टिकट्स होल्डर को जल्दी पता चलेगा उनका नंबर आएगा या नहीं? रेलवे का कहना है कि इससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी और प्लानिंग इजी होगी। कंफर्म होने के चांसेस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा? एजेंट्स और दलालों के लिए बड़ी दिक्कत, क्योंकि लास्ट मिनट मैनिपुलेशन मुश्किल होगा। आपको क्या लगता है, ये सिस्टम बेहतर है या नहीं? कमेंट में बताएं और ट्रेन इन्फो A to Z को सब्सक्राइब करना ना भूलें।